नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम दिग्विजय है और आज हमारे AWPL के शानदार प्रोडक्ट से एक बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट आया है। अंकल जी को काफी समय से खांसी की समस्या थी, पिछले 2 साल से खांसी की समस्या थी। काफी समय से इनको मेडिसिन चल रही थी और रिजल्ट नहीं मिल पा रहा था। और हमारे एस्लीपेस वेलनेस के कफ डॉक और इम्यूनो डॉक पिछले कुछ दिनों से इस्तेमाल कर रहे हैं और आज लगभग आधे से ज्यादा इनको फर्क मिला है। अभी फिलहाल मैं मौजूद हूँ मंदसौर जिले के एक छोटे से गाँव रलायता में। यहाँ पर सर को बहुत ही शानदार रिजल्ट आया है। सर से ही पूछते हैं इनको क्या रिजल्ट मिला। क्या नाम है आपका? जमनालाल। आपको क्या समस्या थी सर? मेरे को समस्या थी, खांसी की बहुत समस्या थी। खांसी की समस्या थी। कितने समय से आपको खांसी की ये प्रॉब्लम? समस्या मेरे कल 2 साल हो गए। 2 साल हो और गए। इससे पहले मैंने उदयपुर की गोलियां भी खाई सर। उदयपुर की भी गोलियां खाई थी। उदयपुर की गोलियां खाई, वो गोलियां खाता उस टाइम पे मेरा आराम पड़ जाता। गोली अगर बंद हुई तो फिर समस्या वही होने लगी। मतलब कंटिन्यू जब गोली आप खाते थे जब तक उसका असर रहता था तब तक आपको कुछ नहीं होता था, और बंद करते थे तो फिर समस्या चालू हो जाएगी। फिर समस्या। अच्छा अच्छा। इन प्रोडक्ट को आप कितने दिनों से आप इस्तेमाल कर रहे हो? इन प्रोडक्ट को मेरे को कम से कम 10 दिन हो गए। और 10 दिन में आज आपका फीडबैक क्या है? कितना % आपको आराम मिला है? मेरा आधा फर्क पड़ गया, कम से कम 50 से 60% मेरा आराम है इसमें। 50 से 60% आराम है। तो बहुत ही अच्छे प्रोडक्ट। आप इनके बारे में क्या कहना चाहोगे? बहुत ही अच्छे प्रोडक्ट है। मेरे भी बहुत खांसी बहुत चलती थी, मेरे को खांसी में बहुत आराम है इसमें। अच्छा, तो लोग इस्तेमाल करेंगे तो उनको फर्क पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? मेरे को पड़ा फर्क तो उनको भी पड़ेगा फर्क है। बिल्कुल सर। हाँ। बहुत अच्छी बात है। दोस्तों, धन्यवाद करना चाहेंगे हम एस्लीपेस वेलनेस के MD एंड CEO डॉक्टर संजीव कुमार सर का, जिन्होंने बहुत ही बेहतरीन और शानदार प्रोडक्ट बनाए हैं जो एक आम इंसान को एक सही तरीके से जिंदगी देने का काम कर रहे हैं। लाखों लोगों की बीमारियों को खत्म करते हुए चमत्कारी रिजल्ट एस्लीपेस के प्रोडक्ट दे रहे हैं। आप भी इस्तेमाल करोगे तो आपकी भी समस्या खत्म हो सकती है। थैंक यू सो मच।